Hi guys, what's up? Thank you so much for watching Mostly Sane. I am Prajakta. Welcome back to another hashtag Sawal Saturday video. This Sawal Saturday video clearly cannot be like any other video because a lot has changed since I filmed the last video and how do I begin? I am really sorry if you find this video to be draggy or boring or contentless, but I cannot just move on without uploading this video. So 3 years ago when I started making YouTube videos, the biggest number in my calculation was 100,000, and when I actually hit 100,000 subscribers on my channel, I thought, okay, all right, then that's all. I literally could not imagine anything further. I could not think of how to take this channel ahead because I was not prepared for numbers and I did not know how far or how long I can keep doing this. And then on 7th March 2018, you and I hit 1 million subscribers. And my brain was not ready for this, and I was not ready for this, and I did not know how to accept the facts and how to deal with it. बोलने के लिए बहुत आसान लगता था जब काम कर रहे थे कि मार्च में 1 million सब्सक्राइबर्स करने हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि प्रिपेरेशन थी लेकिन सोचा नहीं था, खुद पे भरोसा था लेकिन एक रियलिस्टिक एटीट्यूड भी था कि शायद ना हो पाए. और जब हुए तो I don't know what to say. Like in this video, I don't know what to say. I don't have any content. I just started rolling my camera, and I know you would expect me to be this choppy, oh my god, you guys, we hit 1 million subscribers person, but it's been three. I went like off social media for 3 days, and I didn't know how to react to this. I didn't know ki kaun sa photo, kaun sa caption will be doing justice to the fact that Mostly Sane just hit 1 million subscribers, and we just became the first female comedy channel in the country to cross 1 million subscribers. Sawal Saturday tha, to सवाल तो सबको होते हैं, आपको होते हैं हमेशा. इस बार ही मैंने सोचा थोड़ा अलग करते हैं. देर आर अ फ्यू क्वेश्चंस दैट आई ऑलवेज आस्क माई सेल्फ थ्रू माई जर्नी. नॉट दैट आई हैव अराइव्ड टू माई डेस्टिनेशन, बट नाउ माई डेस्टिनेशन इज क्लियरर, नाउ माई पाथ इज क्लीनर, नाउ आई नो वेर आई एम गोइंग, हाउ टू गेट देयर, नाउ आई हैव अ टाइटर ग्रिप ऑन माई फ्यूचर. तो 5 सवाल मैंने नोट डाउन किए थे ओवर द पास्ट 3 ईयर्स, जो मैं हमेशा अपने आप को पूछती रहती थी. So I thought I should make a video on that because it's Sawal Saturday. Question number one I have always asked myself is, are you sure? Are you sure you want to quit radio and become a radio jockey? Are you sure you want to start uploading 2 videos a week and not 1 video a week now? Are you sure you want to call yourself an influencer? Are you sure you want to take up a subject like body shaming and talk to people about really sensitive issues? Are you sure you want to voice your opinion on the internet? Are you sure you want to open up your life, your family, your friends, to everybody who can access the internet? Are you sure this is what you want to do? Are you sure you can pull this off? I have asked this question to myself more times than I can count, और हर बारी, no matter the ups or downs, हर बारी मेरा जवाब हाँ रहा है. In fact, जब पिछले साल I wasn't very happy with the channel, I was going through a depression on the channel, content wise. उस time पर भी मैंने अपने आप को पूछा था, are you sure you don't want to stay for a bit longer and see how it goes, and I said yes, and thank God I said yes. Question number two is, can you see the future? इस सवाल का हमेशा मैंने जवाब ना दिया है, and I have been very blessed, क्योंकि जब चैनल शुरू किया था तो पता ही नहीं था कि YouTube होता क्या है, पैसे कैसे बनाते हैं, YouTube पे करियर है या नहीं, YouTube का फ्यूचर क्या है इंडिया में, लोग देखेंगे या नहीं, सक्सेस मिलेगा या नहीं, कोई आइडिया नहीं था. लेकिन आई स्टिल टुक दैट लीप ऑफ फेथ. जब चैनल चल नहीं रहा था तो
मुझे आई वॉज ब्लाइंड, आई कुडंट सी एनी थिंग, आई कुडंट सी विच वे द चैनल वॉज गोइंग, विच वे आई कुड टेक इट, विच वे आई कैन मेक इट बेटर. आई कुडंट सी द फ्यूचर. इफ़ यू आस्क मी नाउ कैन आई सी माई फ्यूचर, आई कैन नॉट सी माई फ्यूचर. रीज़न बीइंग कि बचपन से लेकर आज तक ना मैंने हमेशा डिसाइड किया हुआ है कि मुझे अपने लाइफ में क्या करना है, और बिल्कुल वैसा ही हुआ है. मैंने हमेशा अपनी लाइफ प्लानिंग से चली है, और नो स्पेस फॉर सरप्राइज. यू नो, लाइफ आपको कोई सरप्राइज दे नहीं सकती, बिकॉज यू प्रिपेयर्ड फॉर एवरीथिंग. लेकिन जिस दिन से मैंने अपने फ्यूचर के बारे में वरी करना छोड़ दिया और मैंने अपने प्रेजेंट को सीरियसली लेना शुरू किया, उस दिन से ऑल लाइफ इज डन सरप्राइज मी विद सक्सेस स्टोरीज, विद फेलियर्स, विद अप्स, विद डाउन्स, विद हैप्पी मोमेंट्स, विद सैड मोमेंट्स, विद हार्ट ब्रेक्स, विद न्यू पीपल, एवरीथिंग. तो इफ़ यू आस्क मी कैन आई सी माई फ्यूचर, नो आई कैन नॉट, एंड आई वुड लाइक टू कीप इट दैट वे. क्वेश्चन नंबर 3 इज़ योर फैमिली हैप्पी? बचपन से लेके आज तक, मैं कितनी बार बोलती हूँ ना बचपन से लेके आज तक. मेरे मॉम और डैड का रिएक्शन मेरे लिए बहुत ज़्यादा वैलिडेशन रहा है, क्योंकि कोई भी नई चीज़ अगर मैं करती हूँ तो मैं सबसे पहले उनको पूछती हूँ, और मैं उनके जवाब से पहले उनका रिएक्शन देखती हूँ. अगर मैंने मम्मा को बोला कि लिसन आई वांट टू डू दिस, तो इफ़ माय मॉम सेड ओके, या फिर माय मॉम इज़ लाइक ओके लेट्स टॉक, या फिर पापा से बात करो, तो इन तीनों रिएक्शन से ना मुझे समझ जाता है कि इनका एक्चुअल थॉट क्या है मेरे इस आइडिया के पीछे. इस चक्कर में मेरे पेरेंट्स का अप्रूवल मेरे लाइफ की हर चीज़ में मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट रहा है. और जब कोई भी बात आती है चैनल पे, तो मैं बहुत बार सोचती हूँ मेरे पेरेंट्स से उसके बारे में बात करने के लिए. आई वर्क ऑन इट अ लॉट बिकॉज आई वांट टू गिव देम समथिंग व्हिच इज़ वर्थ देयर वाइल. तो हमेशा यही सोचा है या खुद से यही पूछा, आर योर पेरेंट्स हैप्पी? इफ़ येस देन अमेजिंग, गो फॉर इट, डोंट थिंक ट्वाइस. किसी और वैलिडेशन की, अप्रूवल की ज़रूरत नहीं. अगर तुम्हारे पेरेंट्स खुश हैं तो फिर जस्ट गो फॉर इट. अगर तुम्हारे पेरेंट्स खुश नहीं हैं तो फिर लुक फॉर समथिंग दैट माइट नॉट बी गोइंग योर वे. और आर योर पेरेंट्स हैप्पी, इसका जवाब भी हमेशा पिछले 3 सालों में हार रहा है. सो थैंक यू टू माई फैमिली. क्वेश्चन नंबर 4 आई हैव आस्क्ड इज़ योर ऑडियंस हैप्पी? बहुत सिंपल चीज़ है जो मैंने बहुत जल्दी सीख ली थी. आई एम वेरी फॉर्चुनेट लाइक दैट, कि जब तक तुम्हारी ऑडियंस तुमसे खुश नहीं है तब तक तुम कहीं नहीं जा सकते हो. अगर तुम अपने ऑडियंस को सही ट्रीट नहीं करते हो तो तुम्हारा इस फील्ड में, क्या किसी भी फील्ड में, कहीं पहुंचना पॉसिबल नहीं है. हमारे लिए ऑडियंस हैं जो लोग सेल्स में काम करते हैं, उनके लिए क्लाइंट्स हैं. जो लोग इंजीनियर्स हैं उनके लिए आई डोंट नो, मतलब हर, यू ऑलवेज वर्किंग towards somebody, always working to please somebody, you always working for somebody, जैसे I work for you. हमेशा मैंने पूछा है. एक ही बार इस सवाल का जवाब ना था, when I was going through that content block, जब मुझे हेट देख कर सब कुछ समझ में आ रहा था कि मेरी ऑडियंस मेरे चैनल से खुश नहीं है. लेकिन द सरप्राइजिंग थिंग इज़ कि आप लोग खुश नहीं थे, फिर भी यू स्टक विद मी, यू वर देयर. And I'm sorry, you didn't leave my side. You could have very easily moved on, क्योंकि YouTube पे इतना content होता है कि बिल्कुल मुश्किल नहीं है losing touch. आप you can just get lost in the sea of content very easily, and it's लेकिन आई डेंट, आई वॉज लो, द चैनल वॉज नॉट डूइंग वेल, बट आई वॉज स्टिल देयर बिकॉज मेरी ऑडियंस ने कभी मेरा पीछा नहीं छोड़ा, मेरा साथ नहीं छोड़ा. तो पता नहीं यार कौन से पता नहीं कौन सी भाषा में बताऊँ तुमको कि तुमको समझ जाए, बट बहुत क्लीशे लगेगा, बट थैंक यू कि तुम रहे व्हेन यू कुड हैव इजीली लेफ्ट मी एंड गॉन. एंड Yeah. And the final question I always ask myself is God, I'm belling up. The final question I ask myself is will the 13-year-old Prajakta be proud of you? आप हमेशा अपने बड़े भाई, बड़ी बहन या यू नो फैमिली में कोई ना कोई, फ्रेंड्स में कोई ना कोई, फ्रेंड का भाई, कोई ना कोई ऐसे होता है जिसको यू ग्रो अप आइडलाइजिंग. वी वर अ वेरी टाइट फैमिली, मी, मम्मा, अबा. When I was growing up, my great-grandparents used to stay with me, but that's it.
तो मैं अपने लिए बहुत चीज़ी लगेगा यार, बहुत कॉर्नी लगेगा, लेकिन आई वॉज माई बिगेस्ट आइडल. मेरा आइडिया बहुत क्लियर था कि अगर इस इधर अंदर जो एक लड़की बैठी है ना, अगर मैं ऐसी बन जाऊँ तो मैंने लाइफ में सब कुछ अचीव कर लिया. दैट्स द 13-year-old प्राजक्ता हु होल्ड्स हरसेल्फ अबव एवरीथिंग, हु इज़ हर अल्टीमेट लव. वो होता है ना कि मैं अपनी फेवरेट हूँ वो वाला हिसाब. तो मैं हमेशा पूछती हूँ कि तुम जो कर रही हो इससे वुड शी बी सैटिस्फाइड, वुड शी बी हैप्पी ऑफ हु यू आर राइट नाउ. एंड फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम द आंसर वॉज नो, बट नाउ दैट आई थिंक अबाउट इट द आंसर इज येस. यार ये ना कोई स्ट्रैटेजी नहीं है, इस वेयर आई फील. मैं ना कितने यूट्यूबर्स के वीडियोस देखती थी इंटरनेट पे, मैं कहा पागल है क्या, रोते क्यों हैं यहाँ पे आके, सारा रोना धोना करके फिर वीडियो शूट करो. रियली सॉरी, बट यार थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग 13-year-old प्राजक्ता वेरी हैप्पी. थैंक यू सो मच फॉर होल्डिंग मी थ्रू माई टफ टाइम्स एंड स्टैंडिंग स्ट्रॉन्ग बाय माई साइड, टेलिंग मी दैट तू टेंशन क्यों लेती है यार. हमें ना आपके बाद किसी को थैंक यू बोलना हो तो मम्मा बाबा से पहले, दीदी से पहले, सबसे पहले मैं सुदीप को थैंक यू बोलूँगी, क्योंकि ही पिक्ड अप अ रियली लोनली वेरी अंडर कॉन्फिडेंट गर्ल हु वॉज अ रेडियो इंटर्न एंड मेड हर व्हाट शी इज़ नाउ. सो थैंक यू सुदीप फॉर बीइंग माय गाइड, बीइंग माय मेंटोर, बीइंग वन ऑफ माय बेस्ट फ्रेंड्स, being my teacher. Too many emotions, very long video. I'm sorry if I just ruined your Saturday, but thank you Sudeep, One Digital Entertainment, GP, Saurav, my parents, my sister, my friends, everybody for standing through this entire journey with me. Sidhali, Sampada, Mayur, everybody. Thank you so much. I owe everything I own today or have today or am blessed to be given today to everybody watching this video. And yaar, bas support chahiye aur kuch nahi, baki main sambhal lungi, baki main kar lungi. Ab itna confidence to hai ki ab aage ho jayega. बस थैंक यू सो मच, सपोर्ट करते रहना. हियर्स टू आवर फर्स्ट एवर मिलियन एंड टू मैनी मैनी मोर मिलियंस ऑन द चैनल. थैंक्स यार, यू आर टू गुड, टू गुड. आई एम गोना गो नाउ. थैंक यू, बाय.